दवा जहर का काम करने लगे तो स्वाभाविक है कि लोग चिंतित होते हैं। और अभी देश में जहरीले कफ सिरप को लेकर लोग चिंतित हैं। कफ सिरप से जुड़ी हुई बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच गया है। आज सुप्रीम कोर्ट इस मामले में सुनवाई करने वाला है। कोर्ट में याचिका दाखिल करके न्यायिक आयोग या सीबीआई से मामले की जांच करवाने की मांग की गई है। इसके अलावा याचिकाकर्ता ने पीड़ित परिवारों को मुआवजा देने और सख्त नियम बनाने की भी मांग की है। वहीं जहरीले कफ सिरप को लेकर श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक जी रंगनाथन को एमपी पुलिस ने चेन्नई से गिरफ्तार किया है। आज एमपी के परासिया कोर्ट में उन्हें पेश किया जाएगा। वहीं कोल्ड रिफ कफ सिरप को लेकर अलग अलग राज्य सरकारें भी एक्शन में आ गई हैं। तमिलनाडु के बाद पश्चिम बंगाल सरकार ने भी इस पर बैन लगा दिया है।